तो दोस्तों, इस तरह से मैंने ये दो वूफर लगा दिए हैं। नेटवर्क लगाना बहुत मुश्किल था, अंदर कनेक्शन लगाना, क्योंकि ये इंक्लोज़र बहुत ही हाइट वाला है। आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ये पूरा जुगाड़ यहाँ किया है। आप देख सकते हैं नेटवर्क लगाना यहाँ लगाया है तभी, और कई जगह पर लगाना बहुत मुश्किल था। तो अभी ये पूरा जुगाड़ मैंने कर दिया है। तो अभी ये तो वूफर उसमें सेट हो जाएंगे और ये ट्विटर भी उसमें सेट हो जाएगा। फिर देखेंगे क्या होता है। सारा मार्क कर दिया, प्लस में प्लस का कर दिया, माइनस में माइनस का पूरा मार्क उसमें कर दिया है, जो आप देख सकते हैं। हेलो दोस्तों, अभी ये टावर स्पीकर तैयार हो गए हैं। उसमें स्पीकर लगा दिए हैं, दो वूफर और एक ट्विटर लगा दिया है उसके अंदर, जिसका वीडियो मैंने पहले बता दिया है। अगर किसी भाई ने नहीं देखा है तो वीडियो को जाके देख सकता है। सारे वीडियो स्टेप बाय स्टेप मैंने पहले से रखे हुए हैं। तो अभी मैं आज उसका साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। इस तरह से ये पूरा सेटअप है जो आप देख सकते हैं। और स्पीकर मैंने थोड़ा क्रॉस में रखे क्योंकि रिकॉर्डिंग अच्छा होगा। और मैं ये एम्पलीफायर पर उसको चेक करने वाला हूँ। 72 93 और 72 94 वाला एम्पलीफायर है, 2 in 1 है। लेकिन मैं सब ऊपर चलाने वाला नहीं हूँ, सिर्फ स्टेरियो का साउंड ही उसमें लेने वाला हूँ, जिससे उससे पता चले कि इसका साउंड कैसा है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं वो साउंड किंग का एम्पलीफायर है उसके ऊपर टेस्ट करूँगा, क्योंकि अभी ये पेंट ड्राई नहीं हुआ, क्योंकि आगे पीछे घुमाने से उसके ऊपर फिंगरप्रिंट आ जाते हैं, इसलिए मैं उसको ज़्यादा छेड़ना नहीं चाहता। और दूसरा साउंड टेस्ट में साउंड किंग के एम्पलीफायर पर करूँगा। और ये मैं TDA 72 93 और 72 94 वाला जो एम्पलीफायर है उसके ऊपर उसका साउंड टेस्ट करके आपको सुनाऊंगा। अभी मैं साउंड टेस्ट उसका चालू कर रहा हूँ। दोस्तों, मैंने चालू कर दिया है।
दोस्तों यही साउंड टेस्ट था। स्पीकर बहुत अच्छे बने हैं, साउंड भी सुपर डुपर साउंड है उसका, बेस भी बहुत सुपर बेस है उसका। आपको साउंड कैसा लगा मुझे बताना। ये दो टावर स्पीकर मुझे 12,000 रुपये में कॉस्टली पड़े हैं। और कारपेंट्री का पैसा अगर मैंने खुद बनाया, अगर कारपेंट्री का पैसा उसके अंदर ऐड कर देते तो 15,000 में ये दोनों मुझे पड़ेंगे। अगर किसी कारपेंटर से बनाया तो 2-3 हज़ार तो कारपेंटर लेने वाला ही है। तो करीबन मुझे 15,000 में ये दो पड़े हैं, 7,500 में एक पड़ा है। और जो साउंड किंग की वेबसाइट पर जो टावर स्पीकर बताए हैं उसके एग्जैक्टली मेजरमेंट से मैंने ये पूरे बनाए हैं। और उसके पास से कुछ सामान स्टॉक में नहीं था, जैसे ये पोर्ट लगाया है उसके पास स्टॉक में नहीं था तो मैंने अपना लगाया है, और ट्विटर उसके पास स्टॉक में नहीं था तो मैंने अपना लगाया है। लेकिन दोस्तों साउंड तो बहुत अच्छा है उसका, इम्प्रेस कर दे ऐसा साउंड है। ये तो मैंने 7293 7294 वाला TDA का जो एम्पलीफायर है उस पर चलाया है। सब ऊपर ऐसा कुछ भी उसमें ऐड नहीं किया हुआ है, और बास ट्रबल उसका ऑन रखा था मैंने। तो दोस्तों साउंड तो बहुत अच्छा है, मुझे बहुत अच्छा लगा उसका साउंड। तो अभी मैं वीडियो यहाँ ख़त्म करता हूँ, और दूसरे वीडियो में मैं उसका साउंड किंग का 25,000 वाला जो नंबर वाला जो एम्पलीफायर है उसके ऊपर उसका साउंड टेस्ट करूँगा। तो अभी मैं ये वीडियो यहाँ ख़त्म करता हूँ। थैंक यू फॉर वेटिंग फॉर दिस दिस इंक्लोजर, टावर इंक्लोजर। और यूट्यूब पर ये शायद पहली बार डॉगी साउंड के इंक्लोजर है। तो कमेंट में कुछ मुझे लिखना कैसा ये साउंड आपको लगा। और बस और तो कुछ कहने का नहीं है, अगर आप बनाना चाहे तो बना सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत कॉस्टली बनते हैं। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।